इस एसी से इतना घातक आवाज़ आ रहा है कि रात को सोना मुश्किल हो गया है। जब भी रात को सोते हैं तो ये एसी इतना आवाज़ करता है कि सोने में बहुत सारा डिस्टर्ब करता है। तो आइए एक्चुअली देखते हैं कि इसका प्रॉब्लम क्या है। सुबह उठ के हमको कॉल किए कि भैया आके चेक करिए, एसी बहुत आवाज़ कर रहा है। हमने जब जाके देखा तो सही में आवाज़ बहुत कर रहा था। तो आइए चेक करते हैं एक्चुअली इसके अंदर है प्रॉब्लम क्या, इतना डिस्टर्ब ये एसी क्यों दे रहा है, ताकि अभी ये नई एसी है। तो सबसे पहले देखिए 2 चीज़ हम चेक करेंगे, या तो इसका फ़िल्टर चेक करेंगे और इसका फ़ैन मोटर जो ब्लोअर है वो चेक करेंगे, कहीं ब्लॉक तो नहीं है, यानी कचरा धूल मिट्टी नहीं जमा है ना, इसीलिए हो सकता है आवाज़ करता होगा। तो ये डबल इन्वर्टर एसी है, एलजी की कंपनी की है। तो अब इसका सबसे पहले हम फ़िल्टर चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ़िल्टर है, एक्चुअली इसका फ़िल्टर की प्रॉब्लम है। देखिए फ़िल्टर के ऊपर कितना डस्ट है, धूल मिट्टी है, लगता है कि सर्विस ही नहीं हुआ है, इसलिए ये आवाज़ कर रहा है। तो सर्विस करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। थैंक यू।